अब्दुल जब्बार एक और मोबाइल की अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम जिस मॉडल की अनबॉक्सिंग करने लगे हैं वो स्पार्क्स की जानिब से है न्यू 7 प्लस। स्पार्क्स ने बहुत ही जल्द मार्केट में अपनी जगह बना ली है। इसके बहुत सारे मॉडल हैं, न्यू 5, न्यू 6, S6, 5 प्लस, 7 न्यू, 7 प्रो, 7 अल्ट्रा, बहुत सारे मॉडल इसके मार्केट में अवेलेबल हैं। ये इनका बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है न्यू 7 प्लस। 464 में आया है। ये 5000 mAh बैटरी है, 18 वाट का फास्ट चार्जर है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है। बहुत ही खूबसूरत दिलकश डिज़ाइनिंग में इन्होंने ये लॉन्च किया है। बहुत इकोनॉमिकली प्राइस में, बिल्कुल मुनासिब प्राइस में स्पार्क्स की जानिब से न्यू लॉन्च करदा मॉडल है। आज इसकी हम आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे। ये स्काई लाइन ब्लू, यानी जो तकरीबन का कलर सामने नज़र आ रहा है ये वही कलर है। 4G मोबाइल है। इसका जो डिस्प्ले है 6.5 इंचज़ का है, 4 GB रैम है, एक्सटेंड भी होगी और 18 वाट का फास्ट चार्जिंग है। तो आज इसकी हम अनबॉक्सिंग करने लगे हैं। देखते हैं कि ये कैसी डिवाइस है, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम हम इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। लेकिन इनके जो मौजूदा मॉडल हैं बहुत ही ज़बरदस्त, खूबसूरत, ठोस और बैटरी टाइमिंग के हवाले से बहुत ज़बरदस्त मॉडल हैं। तो ये हमारे अजीज़ दोस्त हैं, कस्टमर हमारी रिकमेंडेशन पर ये मोबाइल परचेज़ कर रहे हैं। पहले भी ये स्पार्क्स के 2 से 3 मॉडल ले चुके हैं, 5 प्लस वाला, 7 प्रो, 364 वाला, 464 वाला। तो लिहाजा ये अब नया मॉडल आया था, हमने इनको नया मॉडल दिखाया तो ये इन्होंने इसमें दिलचस्पी जाहिर की। ये ऊपर शीट है। स्पार्क्स में जो पहले न्यू मॉडल आए थे उनमें ये शिकायत थी कि ओरिजिनल कंपनी फिटेड कवर मौजूद नहीं हुआ करता था। तो लिहाजा ये बहुत अच्छी क्वालिटी में सिलिकॉन का कवर मौजूद है, ताकि नया मॉडल जब आता है तो 1 से 1.5 मंथ के बाद मार्केट में उसका पाउच मिलता है, इसलिए कस्टमर को थोड़ी मुश्किल होती है। तो लिहाजा अब कंपनी ने कवर उसके अंदर ही देना शुरू कर दिए। ये स्पार्क्स का 18 वाट का अडाप्टर बहुत ही अच्छी क्वालिटी में मोबाइल को फास्ट चार्ज करेगा। जैसा कि ये भी इन्फिनिक्स और वगैरह के नक्शे कदम पर चल रहे हैं। इन्होंने भी हैंड फ्री वगैरह तो मिसिंग कर दी, लेकिन टाइप सी में बेहद ज़बरदस्त किस्म की केबल टाइप सी है। ये सिम इजेक्टर की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, इनकी सिम इजेक्टर की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। तो लिहाजा अब आपको डिवाइस दिखाते हैं, डिवाइस कैसी है। अमूमन डिवाइस तो बहुत ही अच्छी होगी। वाह, व्हाट अ ब्यूटीफुल। ये स्पार्क न्यू अल्ट्रा जो इनका मॉडल है 628 वाला, इसकी कट्स वगैरह, इसकी थिकनेस, तमाम तर चीज़ें उसी के साथ मैच की इन्होंने। ये न्यू 7 प्लस है, वो न्यू 7 अल्ट्रा है। वो 628 में 36,000 की डिवाइस में है, ये 464 में है। इसका फिंगरप्रिंट भी साइड माउंटेड है, क्योंकि आजकल कस्टमर ज़्यादातर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट पसंद करता है या अंडर डिस्प्ले। रेयर साइड, ये बैक साइड पे जो होता है रेयर, उसे पसंद नहीं करता, वो ज़रा लो क्वालिटी का होता है। टाइप सी, फास्ट चार्जिंग, 18 वाट, ड्यूल स्पीकर, 3.5 मिलीमीटर जैक। तो ये है न्यू 7 प्लस 464 में स्पार्क्स की जानिब से। मिलते हैं एक और खूबसूरत अनबॉक्सिंग वीडियो में। अपना और अपने गिरदोनवा का ख्याल रखिए। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।